तो गाइस आज हमारी बाइक आई हुई थी सर्विस के लिए। और अभी इसमें सर्विस के साथ साथ में इसकी क्लच प्लेट भी बदलेगी। और अगर जो तुम्हारी ब्रेक की प्रॉब्लम है पिछले वाले, तो वो भी दिखाऊंगा कैसे ठीक हो रहे हैं। अगर जो जिनके भी मतलब मैं दिखाऊंगा सारी चीज़ें और टोटल ओवर की क्या क्या होगा। और ये हमारे परवीन भाई हैं और ये उनकी शॉप है मिस्टर मैकेनिक सर्विस पॉइंट। यामाहा स्पेशलिस्ट हैं, ये प्रॉपर यामाहा की बाइकें यूज़ होती हैं। देखो सारी यामाहा खड़ी हैं A to Z प्रॉपर यहाँ पे। छोटी मोटी बाइकें कभी कभी ले लेते हैं, पकड़ लेते हैं डेली बेसिस की नीडेड पे, वरना तो सारी प्रॉपर ये यामाहा की प्रायोरिटी है इनकी पहली यामाहा की। तो गाइस दिखाते हैं, आगे चलते हैं, देखते हैं बाकी क्या क्या खर्चा है गाड़ी में और क्या क्या चीज़ें ठीक होती हैं। मैं सब चीज़ का रिव्यू दूंगा और भैया से भी थोड़ी बात करेंगे। तो चलो नादी मेरी देखो ओ भाई खतरनाक लग रही है नहीं। तो अभी परवीन भाई क्या क्या करवा रहे हैं इसमें? क्लच प्लेट तुम चेंज करोगे? हाँ वो टाइट होंगे, चेंज ही होंगे कैम रोकर। अच्छा तो भाई कैम रोकर चेंज होंगे और तुम्हारा और भी काफ़ी सर्विस है। टायर सेक्सी लग रहा है ना, ओए होए यही चीज़ तो चाहिए थी, इसी के लिए तो पैसे फूके थे हमने। याद होगा पिछली वीडियो देखी होगी भाई, कितने के था ये टायर? ये टायर मेरे को पड़ा था भाई 200 सेक्शन का था। ये टोटल टायर मैंने सेकेंड हैंड डलवाया था तो 5000 का टायर पड़ा था ये। एक चीज़ तो है, नज़र भाई बहुत गंदी होती है। आज ये जो भी है गाड़ी जितना भी जैसी ये भी है, चलो दिखाते हैं और बाकी जब खुलती है गाड़ी क्या क्या डलना है। ये है और कैम ब्रोकर्स की कमी है, वो भैया बता रहे हैं उनको सेट करना था। और इसका हैंडल भी ठीक होगा, फिर देख पाओगे इसको बढ़िया तरीके से। अभी इसका ये भी ठीक होगा। अभी ये वाली बाइक है V2 वर्जन 2, आप देख सकते हैं भाई, ये देखो। और इस बाइक का इंजन बदलने आया हुआ है। भैया इस बाइक को कितने दिन हो गए? इसको 3 दिन हो गए। 3 दिन हो गए इस बाइक को। ये हमारे अशोक भाई हैं। सामान अरेंज नहीं हो रहा था, वो अरेंज कर रहे थे, अब बंद हो गया। तो इस बाइक का सामान भी आ चुका है और बाहर काफ़ी सारी मतलब लगभग प्रायोरिटी इनकी जो है यामाहा की रहती है कि ये यामाहा को बिल्कुल अच्छे से ठीक करके दें। और देखो जितनी भी बाइकें हैं, ये रही वर्जन 4, ये अपनी कौन सी थी ये वाली लिबेरो यामाहा की, वो वर्जन 2 है। वर्जन 1 एक मेरी वर्जन 3 है, एक एक्सीडेंटल में वहीं पर खड़ी है, देखो आप देख सकते हैं। वो वर्जन 1 है, डेल्टा बॉक्स है, वो भी बनना आया हुआ। और ये इनकी दुकान है मिस्टर मैकेनिक सर्विस पॉइंट यामाहा स्पेशलिस्ट। इस चीज़ का ध्यान रखो भाई, ये यामाहा स्पेशलिस्ट है प्रॉपर। तो देखो आगे भाई बाइक की मेरी क्या क्या करके दिखाते हैं। देखना कितनी गंदी ठुकी हुई है भाई पूरी बाइक है। तो गाइस हमें ना आज अशोक भाई से एक डील करते हैं। मेरी जैसी बाइकों के में काफ़ी दिक्कत होती होगी बंदों को कि भाई इंजन प्रॉब्लम, सबसे ज़्यादा इंजन प्रॉब्लम आती है।
और दूसरी चीज़ ये भी होती है कि हमारी बाइक में आवाज़ चेंज हो जाती है, ठीक है। तो मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि आवाज़ चेंज होना और इंजन बनने में एक डील फिक्स करते हैं हम भैया के साथ में। जो भी मेरी वीडियो देख के आएगा भैया वो इसको कितने में दे देंगे, कितना प्राइस देंगे, और एक ही प्राइस फिक्स करेंगे कि हाँ भैया हमें इतने में तुम ठीक करके दोगे, ठीक है। चलो मिलते हैं अशोक भाई से, इनकी है दुकान। अच्छा अशोक भाई जी। आप एक चीज़ बताओ, कोई बंदा अगर जो मेरी वीडियो देख के तुम्हारे पास आएगा, अगर जो उसको जैसे मेरी बाइक में प्रॉब्लम जैसे आ रही है आवाज़ की, ठीक है, और इंजन बनवाने आएगा मेरी वीडियो देख के, स्पेशली अगर जो वो मेरा नाम लेता है कि हम वीडियो देख के आए हैं आपकी, तो आप उसका इंजन कितने में बांध के दे दोगे उसे? जो भी लेबर होती है उसमें 30% की छूट। ओके, तो उसमें टोटल बंदे को कितना चार्ज देना पड़ेगा कि इतना लमसम लेके चलना है? अब इंजन की कंडीशन के ऊपर डिपेंड होती है। ओके इंजन के अंदर क्या पार्ट खराब है। ठीक है। नॉर्मली जो इंजन पिस्टन होता है ये नॉर्मली खराब होता है, तो वो तो पता है। जब गाड़ी खोलते हैं तो उसके अंदर कुछ ऐसी बेयरिंग हुए या और भी चीज़ें खराब हुई ये हो जाता है, तो उनके लिए तो जब गाड़ी आती है उसके बाद हम खोल के एस्टीमेट बताते हैं, जब भी पता लगता है कि उसमें एक्चुअल खर्चा क्या है। ओके, तो भाई कह रहे हैं कि 30% की छूट के साथ में आपको एक्चुअल खर्चा भी बताएंगे और सारा सामान इनकी साइड से होगा, अपना 1 रुपया नहीं देना आपको, जस्ट आना है ओनली लेबर में, और सारा सामान भैया की साइड से होगा। भैया आप ही ला के देंगे ना सारा कुछ? लेबर में 30% छूट है, बाकी सामान हम लाए वो लाए उससे कोई फर्क नहीं। सामान आप लाओ या भैया लाएं वो आपकी इच्छा है भाई। 30% की छूट है विद सर्विस चार्ज में, और बाकी जो भी खर्चा होगा आपके सामने होगा। भैया इसमें भी गारंटी लेंगे, भैया सामने बांध के देंगे इंजन। हाँ बिल्कुल, इससे बड़ी गारंटी और कुछ नहीं हो सकती। भैया कह रहे हैं कि सामने बांध के देंगे, इससे बड़ी गारंटी और कुछ नहीं हो सकती। एक असली मैकेनिक जो होते हैं बेस्ट बाइक के, वो भाई तुम्हारे सामने ही बांध के देंगे तुम्हारा इंजन, तुम्हारी बाइक का। नाउ दैट्स योर चॉइस कि तुम्हें यहाँ आना है या फिर छोटे मोटे मिस्त्रियों के पास जाके बाइक ठीक कराना है, ये आपकी चॉइस है। तो आओ देखो, मेरे साथ जुड़े रहो, बने रहो और देखते रहो भाई रॉयल एक्स जैन की मोटो ब्लॉगिंग। प्लेट खुल चुकी है। नाउ दैट्स सी। तो भैया इस चीज़ में मेन क्या होता है कि कहाँ से पता लगता है कि ये प्लेटें ख़राब हो चुकी हैं और ये सही हैं, ये चीज़ भी बताना। बेसिकली यहाँ पर रहती हैं, इनको फ्रिक्शन प्लेट बोलते हैं, इनको प्लेट क्लच बोलते हैं। ये बॉस क्लच है, ये प्लेट प्रेशर है। तो यहाँ से वियर हो जाता है, ये यहाँ से और ये यहाँ से। ओके। और ये पूरी बर्न हो जाती हैं, जल जाती हीट हैं। होकर ब्लैकिश हो जाती हैं पूरी, तो ग्रिप अच्छी नहीं होती, तो आपको आउटपुट अच्छी नहीं मिलती, पिकअप कम रहता है मतलब। तो ये प्लेटें कैसी हैं? ये तो वैसे अच्छी लग रही है कंडीशन में। ये तो एक बार देखा भाई, मैंने तो नई डलवाई थी, प्लेटें सही हैं मेरी, बट भैया को लगा कि प्लेटें ख़राब हैं। सुनना है? सब ठीक है, गोली देखो उसकी गोली। हाँ वो एडजस्टर तो अंदर जा रहा है वैसे, एडजस्टर अंदर जा रहा है। हाँ ये भी है ना कितना ऊपर, ये हमने नहीं करा हुआ, लेकिन ये नहीं है, आपने नहीं करा? हमारा काम ही नहीं है, नहीं हम है, तो अपना काम देख के पहचान जाएंगे। ये जहाँ से मैंने करवाया था वहाँ का है। फिर भी एक बार गोली और फिर देख लो क्या आने दिया। देखिए भैया को अपने काम को भी पता है कि भैया का काम ही नहीं है ऐसा। जो मैंने सर्विस मास्टर से करवाया था वो उन्होंने वैसा कर रखा था, शायद याद होगा। ये बोल्ट अटक गया था वहाँ पे,
ये बोल्ट अटक गया था वहाँ पे, जब भैया से लग नहीं रहा था, जो सर्विस मास्टर वाले थे, तो उन्होंने करा था ये। अभी होगी कैसे होगी? हो जाएगी ऑयल का टपक रहा है नीचे से। नीचे की तरफ से। हाँ ना अब भैया से रिव्यू लेते हैं, भैया क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है। देखो मेरी क्लच प्लेट का सेट तो ठीक था, बट एडजस्टेबल जो होती है, ये एडजस्टेबल क्या होता है भैया? दरअसल क्लच जैसे बाहर से एडजस्ट कर सकते हैं, एक स्टैंडर्ड प्रोसेस के अकॉर्डिंग यहाँ से पहले होती है अंदर से, क्योंकि इसे बाहर के जैसे तो हाथ से या बगैर खोले कर नहीं सकते। तो ये पहले से वन टाइम सेट होके यहाँ पे लग जाता है। फिर थोड़ा लूज़ या टाइट करना हो तो वो वायर पे से या वहाँ फिर से कर सकते हैं। वायर से या फिर ऊपर लीवर के पास से कर सकते हैं। ये एक टाइम से ये स्टैंडर्ड प्रोसेस होता है, स्टैंडर्ड में जो जहाँ जितना होना चाहिए उसे मार्क करके यहाँ पर लगा देते हैं। हाँ बिल्कुल लॉक टाइट कर दिया जाता है। फिर लूज़ या टाइट फ्यूचर में कभी भी करना हो तो ऊपर से या तार पे से होता है। ओके, तो भाई ये होता है स्टैंडर्ड प्रोसेस जो भैया ने बताया। वहीं पे ही रखी डब्बे में। ओह ओह वाओ, ये क्या है भाई? बड़ी प्यार से आया, बहुत सेटिस्फाइंग लगा ये चीज़ तो। हाँ देख के। ये होती है इसकी पुश रोड। जब आप क्लच दबाते हो ना तो आपका लीवर दबाते हैं तो तार खींचती है, तार एक पुश लीवर को खींचती है, वो पुश लीवर इसको टच करता है, फिर इसे आगे धकेलता है, फिर ये आगे प्लेटों को धकेलती है। तो इसी के थ्रू क्लच इंगेज और डिसंगेज होता है। ये बॉल भी होती है इसके अंदर बीच में। अच्छा, चलते चलते यहाँ पर स्पॉट आ जाता है। अगर ये ज़्यादा गहरा हो जाए तो फिर ये कट जाती है, बॉल भी घिस जाती है। ऐसा ही यहाँ पर भी होता है। हाँ बॉल इन दोनों के बीच में रहती है, तो वो रोटेट होते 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 यहाँ पर गड्ढा हो जाता है। ये ज़्यादा हो जाए तो फिर ये रिप्लेस करनी पड़ती है। तो अभी क्या हिसाब है इनका, कंडीशन क्या है इनकी? थोड़ा दाग तो है लेकिन उतना ज़्यादा भी नहीं है, ज़्यादा गहरा भी नहीं है। हाँ अभी चल सकता है। तो भाई यहाँ पे तुम्हें क्लिच प्लेट का भी समझ आ गया होगा कि क्लिच प्लेट बंद हो जाती है, ज़्यादा जल जाती है, तो हमें क्लिच प्लेट को रिप्लेस करना पड़ता है। और इसका एडजस्टेबल भी पता लग गया होगा। तो अभी भैया वहाँ पे बात कर रहे हैं भैया से, अशोक भैया से, कि इसे रिप्लेस करना चाहिए या नहीं। और भाई इतना ध्यान रखना, मंगल को कभी भी मत आना, क्योंकि मंगल को रहती है मार्केट बंद। तो भैया भी कुछ नहीं कर सकते, सामान नहीं ला के दे सकते, फिर आपको अपनी बाइक छोड़ के जानी पड़ेगी। अगर जो चाहते हो अपने सामने ठीक कराने के लिए तो भैया एग्री होते हैं उस बात के लिए, बट सामान सारा A to Z होना चाहिए, तभी भैया तुम्हें तुम्हारे सामने ठीक करके दे पाएंगे। अदरवाइज मुश्किल है। सामान सारा होगा तो भैया भी जल्दी ठीक कर देंगे, बट मंगल को कभी मत आना, इतना अब भी बता रहा हूँ, मंगल को नहीं आना। जैसे मैं आ गया मंगल को, अब सामान में प्रॉब्लम हो रही है तो मंगल को बिल्कुल भी मत आना।